बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे जी ब्रोनोकॉल सिरप के बारे में। ये जो ब्रोनोकॉल सिरप है ये इस्तेमाल किया जाता है खांसी में, यानी कि अगर आपको बलगमी खांसी है तो आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको खांसी आती है और जिसके साथ बलगम भी आता है तो आप ये सिरप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको जो है बेस्ट बेनिफिट मिलेंगे, आपकी खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। इसका जो तरीका इस्तेमाल है वह जी 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को, यानी कि 3 टाइम जो है आपने ये सिरप इस्तेमाल करना है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आती तो हमें कमेंट लाजमी करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।